हेलो बबलू। हाँ दीनू यार, बर्थडे आज एक भारी मैटर होगा। काय ते कछु भाव तो नहीं यार, हमारे छोटे मोड़ा घेर घेर के मारो। रुक हम आ रहे ते अपने सारे मोड़ा लेके आइयो। बिन से कहियो कि दारू गुटखा की व्यवस्था हम कर दे। 100 रुपया दे सो अलग। हाँ ठीक है, हम आ रहे। तो आ जाओ रे सबरे मोड़ा। आज तो एनिमल 2 मूवी ही बना दे। दीनू तो जरा गाड़ी तेज तेज चलाइयो। का हमारे पास कोनो कौरवन से कम सेना है का रे तन्नक तन्नक सी आखी बारो। ये बड़ो गए लीडर बनो फिरत है। भैया गलती हो गई यार, हम तो बस बाकी साथ खेल रहे थे। तीनों उधर से पकड़ियो, छोड़ियो नहीं साले। आज बाकी जा लंबी पूछ ही काट देते। ते रुकते किते भाग रहो।